आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत अच्छे से फोनेटिकल साउंड को समझेंगे। डबल वॉवल साउंड जो है उसे बच्चों को किस तरीके से समझाया जा सकता है उस पर बात करेंगे। तो डबल वॉवल साउंड के लिए बच्चों को ये क्लियर करना बहुत ज्यादा जरूरी है कि आखिर वॉवल्स क्या होते हैं। तो ए, ई, आई, ओ, यू, ये 5 वॉवल्स होते हैं। 5, ए, ई, आई, ओ, यू। एक बार आप फिर से देख सकते हैं, जब ये दो वॉवल्स एक साथ जुड़ते हैं, एक साथ इनकी दोस्ती हो जाती है किन्हीं भी दो वॉवल्स की, चाहे ए और ई की, चाहे ई और ओ की, चाहे आई और यू की। जब किन्हीं भी दो वॉवल्स की आपस में दोस्ती हो जाती है तो वो एक नया साउंड क्रिएट करते हैं। वो कौन सा साउंड होता है, उसके क्या रूल्स होते हैं, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो आप लोगों को सबसे पहले मैं क्लियर करूंगी द फर्स्ट डबल वॉवल साउंड, दैट इज ई, ए। जहां पर हम लोग ई और ए को एक साथ पढ़ेंगे वहां पर कौन सी साउंड क्रिएट होगी। तो ध्यान रखो बच्चों, जहां पर ई और ए दोनों वॉवल्स एक साथ आएंगे वहां पर जो फर्स्ट वाला वॉवल है, ई वाला वॉवल है, उसकी साउंड क्रिएट होगी। यानी ध्यान रखना है, जहां पर ई और ए आते हैं वहां पे कौन सी साउंड क्रिएट होगी, ई। ये साउंड क्रिएट होने की डबल वॉवल साउंड की एक रूल बुक है जो कहीं ना कहीं आप सभी टीचर्स को अपने स्टूडेंट्स को बता देनी है। ये कैसे सीखेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से। जितने ज्यादा से ज्यादा वर्ड्स की आप उन्हें प्रैक्टिस कराएंगे तभी वो सीख पाएंगे। ई, आई दोनों मिलके क्या साउंड क्रिएट करेंगे, ए। याद रखना है, मैक्सिमम जो डबल साउंड वर्ड्स होते हैं, जितने भी वॉवल्स एक साथ दोनों जुड़ेंगे, उसमें जो फर्स्ट वॉवल होता है उसी की लॉन्ग साउंड क्रिएट होती है। सेकेंड वॉवल की साउंड नहीं आती। सेकेंड वॉवल की, जैसे ए और आई जहां पर साथ में होंगे वहां पे हम ए की आवाज जो है वो क्रिएट करेंगे। ए और वाई जहां पर होंगे वहां पर भी ए की होगी। ई और ए जहां पर होगा वहां पर ई की साउंड आएगी। डबल ई अगर कहीं पर है तो वहां पर भी ई की साउंड आएगी। अगर कहीं पर ओ और ए है तो वहां पर ओ की साउंड आएगी। ओ और ई अगर दोनों साथ में, सबके प्रैक्टिस वर्ड जो है वो मैं आपको इसमें प्रैक्टिस कराऊंगी, किस तरीके से समझा सकते हैं वो सारी चीजें जो है मैं एक्सप्लेन करूंगी। पहले जो रूल बुक है उस पर आप लोग एक नजर डाल दीजिए। यू और आई जहां पर होगा वहां पर यू की साउंड क्रिएट होगी। ओ और यू जहां पर होगा वहां पर ओ की साउंड क्रिएट होगी। ओ और आई जहां पर होगा वहां पर ओ की साउंड क्रिएट होगी। अगर डबल ओ है तो वहां पर भी ओ की जो वॉवल साउंड है वो क्रिएट होगी। इसी से रिलेटेड कुछ वर्ड्स हैं, इनकी प्रैक्टिस हम बाद में करेंगे। पहले वन बाय वन हर साउंड से रिलेटेड जो वर्ड्स हैं उनकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो अभी बात करते हैं डबल साउंड ऑफ ई और ए। देखिए, जैसे बी, ई, ए, आर, ब, बी से ब, ई, र, बियर। पी, ई, ए, आर, प, ई, र, पियर। एम, ई, ए, एल, म, ई, ल, मील। एस, टी, ई, ए, एम, स्टीम, स्टीम। एम, ई, ए, टी, म, ई, ट, मीट। एच, ई, ए, टी, ह, ई, ट, हीट। तो ई की आवाज आ रही है, उसमें ए की आवाज जो है वो हमें नहीं बोलनी है। ई, ए, आर, ई, ए, आर, ईयर। पी, ई, ए, के, पी, ई, क, पीक। ये साउंड ड्रिल जो है जोर से बच्चे को पढ़ानी है। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसी से रिलेटेड फ्लैश कार्ड बना सकते हैं, छोटे से एक पेपर के ऊपर क्लास में लगा सकते हैं और बार बार इस साउंड ड्रिल को आपको क्लास में, जो बच्चे की फोनेटिकल साउंड्स को अगर आप इंप्रूव करना चाहते हैं तो इसकी प्रैक्टिस कराएंगे। एस, ई, ए, टी, स, ई, ट, सीट। इसी तरीके से प्रैक्टिस करानी है कि हर साउंड को वो अलग अलग ब्रेक कर सके। एफ, ई, ए, टी, ई, ट, फीट। बी, ई, ए, टी, ई, ट, बीट। एच, ई, ए, टी, ई, ट, हीट। एम, ई, ए, टी, ई, ट, मीट। एस, ई, ए, एम, स, ई, म, सीम। बी, ई, ए, एम, ई, म, बीम। आर, ई, ए, एम, र, ई, म,
रीम, TEAM, टीम, DREAM, ड्रीम, EAR, ईयर, PEAR, PEAR, बोलो बच्चों मेरे साथ बोलो, पियर, वेरी गुड, TEAR, शाबाश, इस बार अपने आप पढ़ लिया तुम लोगों ने, टीयर, WEAR, वियर, YEAR, ईयर, ईयर। तो डबल साउंड ऑफ वॉवल में हमने EA पढ़ा आज, और इसमें हमने प्रैक्टिस करी कि EA साउंड जहां पर दोनों वॉवल्स एक साथ हो तो वहां पर किसकी साउंड क्रिएट होगी, E की साउंड क्रिएट होगी, A साइलेंट रहता है। इसी सीरीज में हम आगे के जितने भी डबल साउंड्स हैं उनके वर्ड्स की बारीकी से प्रैक्टिस करते रहेंगे। आप चैनल से जुड़े रहें। ये वीडियो सीरीज आपको कैसी लग रही है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। रेदर देन दिस, बच्चे, छोटे बच्चे, बड़े बच्चों से रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट आप उन्हें समझाना चाहते हैं, अगर उसमें आपके कोई भी डाउट्स हैं कि बच्चों को ये टॉपिक इस तरीके से क्लियर करना है तो मेरे लिए कमेंट सेक्शन में छोड़ देना। डेफिनेटली आई विल ब्रिंग सेपरेट वीडियोस फॉर यू गाइज। सो होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को आप लोग लाइक करके जाएंगे। अगर वीडियो पसंद आई है, लाइक भी कर दिया है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि टीचिंग कम्युनिटी का इकलौता यूट्यूब चैनल है ये। थैंक यू सो मच फ्रेंड, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू माई चैनल।